अश्लील कहो चाहो तो खुलकर गाली दो, तुम शलील कहो अश्लील कहो चाहो तो खुलकर गाली दो। तुम भले मुझे मत कब मानो मत वाह वाह की ताली दो, पर मैं तो अपने मालिक से हर बार यही वर मांगूंगा, तुम असली दो या जाली दो भगवान मुझे एक साली। क्या बात है, सीधी दो नखरे वाली दो, सीधी दो नखरे वाली दो, साधारण या निराली दो, चाहे बबूल की टहनी दो चाहे चंपे की डाली दो, पर मुझे जन्म देने वाले ये मांग नहीं ठुकरा देना, तुम गोरी दो या काली दो भगवान मुझे एक साली दो। ये यौवन भी क्या यौवन है जिसके मुख पर लाली न हुई, आंखें रस की प्याली न हुई, अलके घूंघर वाली न हुई। वो जीवन भी क्या जीवन है जिसमें मनुष्य जीजा न बना, वो जीजा भी क्या जीजा है जिसके कोई साली न हो। क्या बात है, खालो भले प्लेटों में लेकिन थाली की और बात, तुम खालो भले प्लेटों में लेकिन थाली की और बात, और तुम मटके पर मटके पी लो लेकिन प्याली का और मजा। क्या बात, पत्नी तो सख्त छुहारा है हरदम सिकुड़ी ही रहती है, पत्नी तो सख्त छुहारा है हरदम सिकुड़ी ही रहती है, साली है पाक संतरे की जो कुछ है खुल्लम। साला भी गहरे में जाकर अक्सर पतवार फेंक देता, साली जीजा जी की नैया खेती है नहीं डुबोती है। बिरहिन पत्नी को साली ही पी का संदेश सुनाती है, बौधू पत्नी को साली ही करना शिकार सिखलाती है। दंपत में अगर तनाव रूस अमेरिका जैसा बढ़ जाए तो साली ही नेहरू बनकर भटकों को राह दिखाती है। और साली है पायल की चमचम, साली है चमचम तारा सी, साली बुलबुल सी चुलचुल, साली है चंचल पारा सी, यदि उपमाओं से भी कुछ पहचान नहीं पाए हो तो हर रोग दूर करने वाली साली है अमृत धारा सी। मुल्ले को जैसे दुख देती बुरके की चौड़ी जाली है, और पीने वाले को जो अखरे टेबल की बोतल खाली है, और चाहू को जैसे चांग नहीं सपने में कभी सुहाता है, बूढ़े कवियों को अखर रही मेरी ये कविता साली है। साली तो रस की प्याली है, साली तो रस की प्याली है, साली क्या है रसगुल्ला है, साली है मधुर मलाई सी अथवा रबड़ी का कुल्ला है। साली चटनी पुदीने की, साली चटनी पुदीने की बातों की चाट जगाती है, साली है दिल्ली का लड्डू देखे से भूख पड़ाती है, साली है मथुरा की खुरचन, साली है मथुरा सी की खुरचन रस में लिपटी ही आती है, साली है आलू का पापड़ छूते ही शोर मचाती है। कुछ पता तुम्हें है हिटलर को किस लिए अग्नि ने क्षार किया, या क्यों ब्रिटेन के लोगों ने अपना प्री किंग उतार दिया। ये दोनों थे साली विहीन इसलिए लड़ाई हार गए, वो मिलके अदम सिदार गए, वो सात समुंदर पार गए, किस लिए विनोबा गांव गांव यूं पैदल मारे फिरते थे, दो बज जाते थे लेकिन नेहरू के पलक न गिरते थे। ये दोनों थे साली विहीन, वो बाबा बाल बड़ा निकला, और चाचा कलम घिसा करता अपने घर में बैठा इकला, और मुझको ही देखो साली बिन जीवन खाली सा लगता। है और सालों का जीजा जी कहना मुझको गाली सा लगता है। यदि प्रभु के परम अनुग्रह से साली को ही पा जाता मैं, तो भला हास्य रस लिख कर फिर पत्नी पर गीत बनाता। Excellent.